अरे मम्मा वो देखो कितनी बड़ी मछली। आज तो मैं इस मछली को पकड़ के रहूंगा। नहीं टॉमी, मैं इस मछली को पकड़ूंगी। ये मैंने पकड़ लिया। क्या हुआ टॉमी, इतना उदास क्यों हो रहा है? चल और मछली पकड़ लेना। मम्मा इस बार मछली तो मैं ही पकड़ूंगा। हाँ तो जल्दी से पकड़ के दिखाना। टॉमी वो देख वहाँ पे केकड़ा। अरे वाह, आज तो मैं इस केकड़े को पकड़ लूंगा। ओह मम्मा, ये तो मेरी नाक को पकड़ लिया। अरे मम्मा बचाओ ना, बड़ी जोर से काट रहा है। ये ले टॉमी, पकड़ा गया केकड़ा। वाह, एक केकड़ा तो यहाँ पर, इसको भी पकड़ लेता हूँ। वाह टॉमी, इसको मैं अभी बाल्टी में रखती हूँ। मम्मा एक और मछली हाथ लग गई, ये देखो। टॉमी ये देख, मैंने कितना बड़ा केकड़ा पकड़ा है। वाह टॉमी, हमने तो ढेर सारे केकड़े पकड़ लिए हैं। मम्मा आज तो पार्टी होगी, पार्टी। हाँ टॉमी चल जल्दी से घर चलते हैं। अरे बाप रे टॉमी, बचा मुझे। टॉमी जल्दी बचा, मैं गड्ढे में गिर रही हूँ। नहीं मालकिन, मैं तुम्हें नहीं बचाऊंगा। मैं पहले केकड़े खा लूंगा, फिर तुम्हें बचाने आऊंगा। पिछली बार तुमने मुझे एक केकड़ा खाने नहीं दिया था। टॉमी तू इतना धोखेबाज निकलेगा, मुझे पता नहीं था। जो समझना है समझो, मैं तो चला केकड़ा खाने। टॉमी बचा ले मुझे, नहीं तो कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करेगा।